जहरीली दवा से जुड़ी एक बड़ी खबर है। 20 बच्चों की मौत के जिम्मेदार कंपनी के मालिक को गिरफ्तार कर लिया गया। रंगनाथन को मध्य प्रदेश पुलिस ने चेन्नई से गिरफ्तार किया है। कंपनी मालिक रंगराजन पर 20,000 का इनाम था। मध्य प्रदेश पुलिस की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम इस मामले की जांच कर रही थी। कफ सिरप पीने से राजस्थान में भी 5 बच्चों की मृत्यु हुई है। ये मामला इस वक्त बड़ी हेडलाइन बना हुआ है देश के अंदर। कफ सिरप पीने से हुई बच्चों की मौतों के बाद से ही अब बड़े सवाल खड़े हुए हैं। मध्य प्रदेश पुलिस की स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग टीम ने चेन्नई से इस कंपनी के मालिक, जिसका नाम रंगराजन बताया जा रहा है, उसको गिरफ्तार कर लिया है। मध्य प्रदेश पुलिस की एसआईटी इस पूरे मामले की जांच कर रही थी। दरअसल मध्य प्रदेश के अंदर 20 बच्चे इससे प्रभावित हुए थे। राजस्थान में भी 5 बच्चों की मृत्यु हुई थी। काला कारोबार चलाया जा रहा था, दवाओं का गोरख धंधा चल रहा था, जिसके बाद एमपी पुलिस की तरफ से एसआईटी जो गठित की गई, वो एसआईटी इस पूरे मामले की गहराई से जांच पड़ताल कर रही थी। और अब परिणाम ये निकला है कि चेन्नई से इस कफ सिरप के मालिक, कंपनी के जो मालिक हैं रंगराजन, उनका नाम बताया जा रहा है, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। कंपनी मालिक का नाम रंगराजन बताया जा रहा है, जिस पर 20,000 का इनाम एमपी पुलिस ने घोषित किया था। एसआईटी इस पूरे प्रकरण की जांच पड़ताल कर रही थी और अब चेन्नई से बताया जा रहा है इस मालिक को गिरफ्तार कर लिया। साइबर एक्सपर्ट भी थे। ये 5 तारीख को ही वहां पर पहुंच गए थे एफआईआर दर्ज होने के दूसरे दिन ही, और उसके बाद उसकी फैक्ट्री, उसके दफ्तर, उसके बैंकिंग ट्रांजैक्शन सब पर नजर रखी जा रही थी, गाड़ियों पर नजर रखी जा रही थी। कल ही दोपहर में 20,000 रुपए के इनाम का भी ऐलान किया था मध्य प्रदेश पुलिस ने। और उसकी फैक्ट्री, और जो कल देर रात जब उसको गिरफ्तार किया गया, उसके बाद फैक्ट्री लेकर जाया गया और वहां से सीसीटीवी और कुछ अहम दस्तावेज भी पुलिस ने जब्त किए हैं। पत्नी के साथ फरार था गोविंदनाथ रंगराजन, और देर रात जब उसकी गिरफ्तारी हुई है, अब कोशिश की जा रही है कि ट्रांजिट रिमांड लेकर छिंदवाड़ा लाया जाए, ताकि पूरी चेन का पुलिस पता लगा पाए कि कौन कौन से स्टॉकिस्ट थे, कौन कौन से मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव्स थे, किन किन लोगों ने दवाई बनाई, कहां कहां से उन्होंने डाइथाइल ग्लाइकॉल खरीदा जो दूषित था और जिसकी वजह से इतने बच्चों की दुखद मौत हुई है। दीपक चावला हमारे सहयोगी इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं। दीपक, राजस्थान में भी 5 बच्चों की मौत हुई थी। उधर एमपी की एसआईटी टीम ने जांच पड़ताल करते हुए अब परिणाम ये निकला है कि चेन्नई से कंपनी मालिक रंगराजन को गिरफ्तार कर लिया है। क्या जानकारी है आपके पास, कैसे एसआईटी ने ट्रैप किया इस व्यक्ति को? की मौत हुई थी, उस मौत का जो गुनहगार था, जो वो सिरप थी जिसकी वजह से वो मौत हुई थी, और उसमें जो साल्ट मिलाए गए थे वो कहीं ना कहीं वो गलत तरीके से बनाए, गलत वो थे, और जिसकी वजह से बच्चों की लगातार मौत हुई थी। और उसके बाद से मध्य प्रदेश की जो टीम है, पुलिस है, उन्होंने इस पर रंगराजन पर 20,000 रुपये का इनाम भी जो है वो रखा हुआ था, और लगातार इसके जो संभावित ठिकाने हैं उस पर दबिश दी जा रही थी। जब मध्य प्रदेश की एक स्पेशल टीम को ये सूचना मिली थी कि चेन्नई में छुपा हुआ है, उसके बाद चेन्नई से इसको यहाँ पर हिरासत में लिया गया है। बहरहाल
फिलहाल अब इसको मध्य प्रदेश लाया गया है, लाया जा रहा है और इससे पूछताछ की जाएगी। पूछताछ के बाद ही खुलासा हो पाएगा कि आखिर इसने किस स्तर पर इस सिरप को बनाने में गड़बड़ी की थी। क्या गड़बड़ी इसके स्तर से की गई थी या फिर जो दवाइयाँ जो बनाते हैं, जो मेडिकल टीम के हिस्सा होते हैं, पार्ट होते हैं, उन्होंने कोई गड़बड़ी की थी या कोई इस तरह से प्रतिबंधित इसमें सॉल्ट भी मिलाया गया था या फिर कोई एक्सपायरी डेट का साल्ट यहाँ पर मिलाया गया था। ये तमाम जो बातें हैं उस पर जो है पूछताछ होगी और पूछताछ के बाद ही खुलासा हो पाएगा। न सिर्फ मध्य प्रदेश बल्कि राजस्थान में भी एक डेक्सो जो सिरप थी जिसकी वजह से 5 जो लोगों की जो है वो बच्चों की जो है मौत हो गई थी और अभी तक मध्य प्रदेश में तो कार्रवाई हो गई लेकिन राजस्थान में अभी तक इस तरह की किसी प्रकार की कार्रवाई नहीं की गई। जो जिस बच्चों की मौत हुई थी, जो उसका बैच था, जिस बैच का वो जो डेक्सोमिथोफेन जो दवाई थी जिसकी वजह से मौत हुई थी, जैसे चूरू के जो परिवार है उससे मैं बातचीत कर रहा था तो उन्होंने कहा था कि उनका बच्चा जो है वो एकदम ठीक था, खाली जुकाम खांसी की शिकायत पर अस्पताल गए थे। जैसे अस्पताल में डोज दिया गया और उसके बाद उसकी बच्चे की हालत बिगड़ती गई और लिहाजा उसकी मौत हो गई है। तो ये राजस्थान में भी ये जो सिरप है, हालांकि ये उस व्यक्ति ने नहीं बनाया, ये दूसरे जो कंपनी है उसने बनाया है, लेकिन बड़ा सवाल है कि उस कंपनी पर अभी तक एक्शन नहीं हुआ। उस कंपनी का मालिक कौन है ये भी अभी तक जो है राजस्थान सरकार, राजस्थान पुलिस अभी तक ट्रेस आउट नहीं कर पाई है। एसआईटी टीम अभी तक इसको ट्रेस आउट नहीं कर पाई है। फिलहाल मध्य प्रदेश से सबक लेना पड़ेगा किस तरह से मध्य प्रदेश में जाने गई बच्चों की, लेकिन वहाँ पर कार्रवाई हुई। अब वहाँ की पुलिस पूछताछ करेगी तो खुलासा होगा, लेकिन राजस्थान में अभी तक भी किसी प्रकार की कोई कार्रवाई जो है वो नहीं देखी गई है। इसके साथ ही जब एनडीटीवी की टीम कल पड़ताल कर रही थी तो उसमें देखा गया कि मेडिकल स्टोर पे विकोरिल ब्रांड जो नाम की दवाई है, जो कि पैरासीटामोल, क्लोरोफेनाइन और डेक्सो से मिलकर ये जो दवाई है वो बनती है। हालांकि ये दवाई जो है वो प्रतिबंधित नहीं है, लेकिन 4 साल से कम बच्चों को इसको देना जो है वो हानिकारक हो सकता है, खतरा हो सकता है। तो अभी भी बाज़ार में ये दवाई जो है वो अवेलेबल है। हमारे संवाददाता वहाँ पर गए थे, उन्हें रियलिटी चेक किया, उसके बाद ये पाया है। हालांकि मेडिकल स्टोर का ये कहना है कि जब तक डॉक्टर जो है अपनी पर्ची में प्रिस्क्राइब नहीं करेंगे तब तक हम नहीं देंगे। लेकिन बड़ा सवाल ये कि इस तरह से मिले पैरासीटामोल, डेक्सो और अन्य सॉल्ट से मिलकर ये दवाई अभी भी मार्केट में उपलब्ध है और इसके साथ ही अभी भी मार्केट में आसानी से मिल रही है। हालांकि मेडिकल स्टोर जब डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करेंगे तभी देंगे, लेकिन बड़ा सवाल है कि जो हमारी टीम एनडीटीवी की टीम है तो हो सकता है उन्होंने हमारे सामने कह दिया हो कि डॉक्टर की टीम प्रिस्क्राइब करेगी तो हम देते, लेकिन क्या पता पीछे से वो और भी इस तरह की दवाइयां। जी दीपक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दे रहे हैं और सवाल खड़ा कर रहे हैं कि अब तक राज्य के अंदर इस तरह की कार्रवाई क्यों नहीं हुई है। तो एक तरफ प्रदेश में जानलेवा खांसी की दवा से मासूमों की जान गई, दूसरी तरफ बाजार में नकली दवा अभी भी जारी है बिकना। राज्य में दवा कंपनियां बड़ा खेल कर रही हैं। एंटीबायोटिक से लेकर स्टेरॉइड, एंटी एलर्जिक, एंटी डायबिटिक और पेन किलर की नकली दवाएं धड़ल्ले से बिक रही हैं। इसके साथ ही कार्डियक जैसी गंभीर बीमारियों की दवाओं के सैंपल भी फेल हो चुके हैं। राजस्थान औषधि नियंत्रण विभाग की जांच रिपोर्ट में बड़ा खुलासा हुआ है कि 1 साल में फेल सैंपल वाली दवा भी बाजार में बिक रही है। लेकिन जब तक जांच होगी तब तक ये नकली दवा लाखों लोग खा चुके होंगे। अब सरकार 15 दिन में जांच की बात कर रही है।